आज एक ऐसी लोकेशन पे आया हूँ, चलो दे, एक ऐसी लोकेशन पे आया हूँ जो काफी हॉन्टेड भयंकर, वहां पे कर रहा हूँ दोस्तों चार्ली भाई दिखा इधर, चार्ली दोस्तों गेम खेलने आए हैं। इसी चार्ली गेम से शुरुआत हुई थी इस लोकेशन पे, इसी चार्ली से शुरुआत हुई थी। यहाँ पे 4 बंदे कैंपिंग के लिए कैंपिंग लगाया था। कैंपिंग लगाने के बाद उन्होंने चार्ली का गेम के चलो चार्ली खेलते हैं। इसी चार्ली के खेलने के चक्कर में उनमें से 2 तो काफी नीडर थे और 2 थे थोड़ा फट्टू किस्म के, ठीक है। तो उन्होंने मना किया, काफी मनाया, उसके बाद चारों ने गेम चालू किया कि चार्ली गेम खेलते। दोस्तों बहुत ज्यादा प्रसिद्ध है चार्ली। तो उन्हें नहीं पता था कि ये लोकेशन कौन सी है और यहाँ पे पहले से कोई चीज है, मतलब यहाँ पे चुड़ैल का साया बोला जाता है, जो चुड़ैल का साया घूमता है यहाँ पे, ठीक है। तो आज इसी लोकेशन पे फिर से आया हूँ उनके साथ। उसमें से एक बंदा तो मारा गया, ठीक है, और एक बंदा बेहोशी की हालत में मिला सुबह, और 2 जो बंदे थे वो भाग के निकल गए थे। ये हुआ हादसा, वो चुड़ैल उनके सामने हकीकत में आ गई थी। तो ये ट्राई करने के लिए हम आए हैं अभी यहाँ पे। तो दोस्तों फटाफट शेयर कर देना वीडियो को, काफी भयंकर भी हो सकती है। और कैमरे पे भाई राधे है, ठीक है। तो भाई इसके चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो, ठीक है। आफ्टर डार्क करके इसका चैनल है, आफ्टर डार्क 70। हाँ 70, ठीक है। तो शुरू करते हैं भाई बिना टाइम गया, क्योंकि मक्खियाँ उड़ रही है कैमरे की तरफ, जानवर आ रहे हैं। थोड़ा सा दिखा दे जंगल को फटाफट, किस जंगल में बैठे। दोस्तों चारों तरफ बांस ही बांस है, पूरा जंगली एरिया जानवरों का एक। तो भाई यार मेरे हिसाब से शुरू करते हैं। माचिस का है, माचिस में हम लाइट कर दिया, एक बार इसको चालू कर देते हैं और शुरू करते हैं पूछना सवाल। लाइट कम कर दे बिल्कुल। काफी ज्यादा जानवर आ रहे हैं, ज्यादा। शुरू करते हैं फटाफट। दोस्तों मैंने घेरा बना रखा है, पूरा जंगली एरिया ना, पैंतरों का ये हवा भी नहीं बिल्कुल है। बजाना ऐसे ना, हाँ पूरा बजाना, हाँ कोई दिक्कत नहीं, आजा। तो दोस्तों शुरू करते हैं गेम को, ठीक है यार, एकदम मारते हैं। दोस्तों ये पेंसिल है 2, ठीक है, 2 पेंसिल है। जानवरों की आवाज़ अभी से आ रही है। 2 पेंसिल है, 2 पेंसिल है। एक बार उधर कर दो। कुछ नहीं है, ठीक है। दोनों पेंसिल को सेट कर दिया। दोस्तों शुरू करते हैं गेम को। और देख मच्छर आ रहे हैं, देख काफी ज्यादा, पूरा ध्यान रखना, कैमरे को सही जहाँ भी सेट करें। दोस्तों शुरू करते हैं। पहले भाई हनुमान जी का नाम ले लेते हैं कि जय श्री राम, ठीक है। कोई ऐसी चीज अपने साथ हादसा ना हो, क्योंकि अपन ने घेरा बना रखा, जब तक तो कोई अंदर चीज नहीं आ सकती। दिखा दो इधर का कौन है, इधर का दिखा दो। दोस्तों काफी भयंकर जंगल है, देखो पूरा। हम यहाँ बैठे हुए हैं, तो शुरू करते हैं, क्योंकि लाइट की वजह से काफी जानवर आ रहे हैं। फटाफट शुरू करते हैं गेम को, स्टार्ट करो। तो दोस्तों शुरू करते हैं। इस गेम के बारे में सब जानते होंगे अच्छे से, और सर्च कर लेना कि भाई गेम कैसा है। तो शुरू करते हैं। चार्ली आर यू हियर? कोई हलचल नहीं। चार्ली आर यू हियर? क्या यहाँ पे कोई आत्मा या चुड़ैल गोस्ट क्या? हाँ लाइट तेज कर। कौन है उधर? जानवर तो नहीं है, ध्यान रखना, पूरा घुमा कैमरा, सब तरफ घुमा। स्टार्ट होते ही बहुत भयंकर जगह में बैठे हैं। अभी तो स्टार्ट हुआ है। मैं वापस पूछता हूँ, लाइट कम कर दे। चार्ली आर यू हियर? क्या हमारे अलावा यहाँ पे कोई है जो हमसे बात कर सके?
यस और नो में जवाब दे सके। कोई हलचल नहीं, वापस पूछो एक बार। चार्ली चार्ली आर यू हियर? कुछ हलचल नहीं। चार्ली चार्ली वो क्या है? ये कर क्या? ओ इधर कैसी हुई है? ये क्या नो है या यस है? यस है, मुंह उधर है। यस पर ये हिला कैसे यार? क्या पता। दोस्तों पता नहीं वो क्या है? वो सामने क्या है? वो कौन हो? ये कोडुआ। हाँ चार्ली क्या हमारे अलावा यहाँ पे और कोई है? यार जानवर हो रहे यार। आवाज है, उधर से आवाज है, उधर से आवाज है। क्या बात है? कौन है उधर? उसने ठीक ठाक लगा। कुछ भी नहीं है। कुछ भी तो नहीं है। सामने देख सामने देख सामने देख सामने देख। तेरे रिकॉर्ड हो रहा, देख उसमें देख। और हे भगवान, कुछ आ रहा। कौन हो आप? अबे तेरी यार, क्या करें, यहाँ से उठे? हाँ रहने दे। मोमबत्ती। इसको देखा इधर। ये मोमबत्ती गई कैसे? उसके बाद देख में पूरे मच्छर ही मच्छर। चल क्या करे? दोस्तों सामने कोई खड़ा है। क्या करे? एक मिनट। रुको। ध्यान रखना अपना ध्यान। कौन है? क्या करे? क्या कोई है यहाँ पे? इसको बंद कर, आग लग जाएगी यहाँ फालतू। इसको छोड़ते हैं, तो नहीं खेलना। चार्ली नहीं खेलना। चार्ली क्या हुआ? कौन है हमारे लिए? क्या हुआ? क्या हो रहा? कुछ जरूर है। क्या करे? कौन है? कुछ हुआ? अपने अलावा कोई है यहाँ पे? संभल के। क्यों हो रहे हैं? कोई तो देखा नहीं। ये क्या हुआ? हे भगवान, कैसे हो रहा? क्या करे? आवाज नहीं। देख ले ले। क्लास हो रही। इधर से आ जाओ। चुम
ओ रिपोर्ट हो रहा है। हो रहा जानवर भी आ सकते, जानवर जान रहा कहीं भी जानवर हो सकते। ये कौन सी आवाज? वो क्या रहे? चिल्लाने की आवाज। चिल्ला सियार की आवाज आ रही, सियार की, देखो सियार की। शियार की आवाज आ रही। दोस्तों सियार रो रहे हैं, एक नहीं 4-4 5-5 रो रहे हैं। कब ज्यादा आवाज आ रही? आ रही आवाज, बहुत भयंकर आवाज आ रही है। इधर से रो रहे हैं। इधर से, इधर से कैसे निकला यूं? हाँ यार अपन निकलते हैं ऐसे। इधर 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 चल निकलते, निकलो यार, पेड़ देते हैं क्या मेरे पास। दोस्तों क्या निकल बंद कर कैमरा, निकल।